हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके पास ओप्पो कंपनी का मोबाइल है और दोस्तों आपके मोबाइल में यहाँ पे साउंड में दिक्कत आता है, साउंड प्रॉब्लम आता है, तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहाँ पर कैसे ठीक करेंगे, तो इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप लोग यहाँ पर इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आप लोग यहाँ पर अपना फ़ोन रिस्टार्ट करिए, क्योंकि रिस्टार्ट करने के बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। या तो फिर आप लोग यहाँ पर अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके दोबारा से ऑन कर सकते हैं। तो एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। और उसके बाद यहाँ पर आपको अपने फ़ोन का वॉल्यूम बटन चेक कर लेना है, क्योंकि अगर आप लोग अपने मोबाइल को साइलेंट में कर देते हैं तो भी आपको ये प्रॉब्लम आता है। तो एक बार चेक कर लीजिए कि कहीं आपने अपने मोबाइल को साइलेंट मोड में तो नहीं किया है। अगर किया है तो उसको साइलेंट से बाहर निकाल दीजिए। और दोस्तों यहाँ पर कभी कभी क्या होता है कि आप लोग यहाँ पर अपने फ़ोन में ब्लूटूथ डिवाइस या तो फिर ब्लूटूथ ईयरफोन वगैरह यूज़ करते हैं, तो ऐसे में जो है आप लोग यहाँ पर उसको बंद नहीं कर पाते हैं, जिससे आपके फ़ोन पर ब्लूटूथ डिवाइस जो है कनेक्ट रहता है। तो ऐसे में भी आपको यहाँ पर प्रॉब्लम आ सकता है। तो आप लोग यहाँ पर अपने मोबाइल में ब्लूटूथ डिवाइस को जो है चेक कर लीजिए कि कहीं आपने उसको जो है बंद तो नहीं किया है। तो उसको भी चेक कर लीजिए, और अगर चालू है तो उसको जो है बंद कर दीजिए आप लोग, ताकि आपके मोबाइल में ब्लूटूथ डिवाइस जो है वो डिस्कनेक्ट हो जाए और आपको यहाँ पर साउंड में प्रॉब्लम ना आए। ठीक है ना। और कई बार क्या होता है कि आपके मोबाइल में सॉफ्टवेयर अपडेट आया रहता है, बट आप लोग जो है बहुत दिनों से अपने मोबाइल में सॉफ्टवेयर को अपडेट नहीं करते हैं, तो इस वजह से भी आपको यहाँ पर प्रॉब्लम आ सकता है। तो अगर आपके मोबाइल में सॉफ्टवेयर अपडेट आ चुका है तो आप लोग यहाँ पर सॉफ्टवेयर को अपडेट कर दीजिए, जिसके बाद यहाँ पर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और अगर आपके मोबाइल में ज़्यादा ही प्रॉब्लम आता है, स्पीकर में ही प्रॉब्लम आ गया होगा, तो ऐसे में आपको जो है अपने आसपास के मोबाइल शॉप पर जाना पड़ेगा, तभी दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पर ठीक हो जाएगा। ठीक है ना। तो ये सभी चीज़ें को आप लोग अप्लाई करके देखिए, फिर आपका प्रॉब्लम यहाँ पर ठीक हो जाएगा।